Dear students, today in this video I have taken some very important questions of the polynomial chapter 2 of your syllabus. Very important questions of this chapter polynomial. Out of that those questions, the first question is find the condition that 1,0 of the polynomial ax square plus bx plus c may be square of the other. ये question बहुत ही selected question है इस chapter polynomial का, और polynomial नहीं एक chapter आपके पास और भी है, that is quadratic equations. For the chapter quadratic equation, this question is very important, and for the chapter quadratic polynomial or simply polynomial, this question is also very important question of this chapter. Now see the solution of this question, very important question. But before that, I want to say that if you have not subscribed my channel, please subscribe the channel, turn on the bell icon for your further updates. Now come on this question. See, find the condition that 1,0 of the polynomial ax square plus bx plus c may be square of the other. So see, the solution of this question is ax square plus bx plus c is given polynomial. आपके पास एक formula है that sum of the zeros is equal to minus b upon a and product of the zeros is equal to c upon a. But यहाँ पे है 1,0 is square of the other. So let 1,0 is alpha, let 1,0 is alpha and the other zero is, means the second zero is, let 1,0 is alpha, then other zero is alpha square, because 1,0 is square of the other. तो एक को हमने सपोज किया अल्फा, दूसरे को अल्फा स्क्वायर. नाउ सी सम ऑफ द जीरोज, अल्फा प्लस अल्फा स्क्वायर. सम ऑफ द जीरोज अल्फा प्लस अल्फा स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस बी अपॉन ए. दिस इज द फॉर्मूला फॉर सम ऑफ द जीरोज. लेट दिस इज इक्वेशन नंबर वन, सम ऑफ द जीरोज एंड प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज. यू सी अल्फा इंटू अल्फा क्यू, अल्फा इंटू अल्फा स्क्वायर, अल्फा इंटू अल्फा स्क्वायर प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज इज इक्वल टू सी अपॉन ए. अल्फा इंटू अल्फा स्क्वायर दैट इज अल्फा क्यूब, सो अल्फा क्यूब इज इक्वल टू सी अपॉन ए. लेट दिस इज सेकेंड इक्वेशन. अब इसी फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन को सॉल्व करके वी हैव टू फाइंड आउट द कंडीशन. जिस क्वेश्चन में ये लिखा हो दैट फाइंड आउट द कंडीशन, फाइंड आउट द कंडीशन, उस क्वेश्चन में आपको फाइंड करना है ए रिलेशन बिटवीन द वेरिएबल्स ए बी एंड सी. बट उस क्वेश्चन में, उस आंसर में आपके अल्फा और अल्फा, ये कोई अल्फा नहीं होना चाहिए, अल्फा या बीटा, उस आपके आंसर में केवल ए और बी और सी होना चाहिए. So whenever you have to find out the condition in any questions of the polynomial, it means you have to find out the relation between A, B and C in one equation, not two or three equation. In one equation you have to find out the relation. Now see here, so one equation is alpha plus alpha square equal to minus B upon A or alpha cube equal to C upon A. This is the second equation. Now important line, cubing equation one. This is important, cubic equation one, because here is the value of alpha cube. इसको use करना है तो इसको cube करेंगे. So first equation को cube करिए, it means alpha plus alpha square to the whole cube is equal to minus b upon a to the whole cube. Alpha plus alpha square whole cube minus b upon a होल क्यूब. अब यहाँ पे फार्मूला लगेगा, एक फार्मूला हम आपको आइडेंटिटी लिख देते हैं, दैट ए प्लस बी होल क्यूब. फार्मूला है इसका ए क्यूब प्लस बी क्यूब
प्लस 3a इंटू बी एंड a प्लस बी। अब ये फार्मूला आप क्लास 9th में कर चुके हैं। सो इन दिस क्वेश्चन a के प्लेस पे अल्फा और b के प्लेस पे अल्फा स्क्वायर। नाउ यूज द फार्मूला a प्लस बी का होल क्यूब। ए क्यूब मीन्स अल्फा क्यूब, सो दिस वन इज अल्फा क्यूब प्लस बी क्यूब मीन्स इसका क्यूब, तो ये है अल्फा स्क्वायर। और जब इसका क्यूब करेंगे तो अल्फा पावर 6, अल्फा स्क्वायर का क्यूब अल्फा पावर 6, ए क्यूब प्लस बी क्यूब हो गया प्लस 3 इंटू ए बी। ए बी मीन्स अल्फा इंटू अल्फा स्क्वायर, अल्फा इंटू अल्फा स्क्वायर इंटू ए प्लस बी। वंस मोर दिस अल्फा प्लस अल्फा स्क्वायर इज इक्वल टू, और जब इसका क्यूब करेंगे तो आपके पास आएगा माइनस बी क्यूब अपॉन ए क्यूब। दिस इज द इम्पॉर्टेंट लाइन, क्यूबिंग इन बोथ साइड्स इक्वेशन नंबर 1। ये क्यूब किया, यहाँ पे क्यूब किया, ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस 3ab ए प्लस बी और राइट साइड माइनस बी क्यूब। नाउ सी दिस कैन बी रिटन एज अल्फा क्यूब प्लस ये अल्फा पावर 6 है, दैट कैन बी रिटन एज अल्फा क्यूब टू द होल स्क्वायर प्लस दिस इज 3 इंटू अल्फा क्यूब इन द ब्रेकेट अल्फा प्लस अल्फा स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस बी क्यूब अपॉन ए क्यूब। अब इसे और आगे सॉल्व करना है। सी अल्फा क्यूब, तो वंस मोर आई विल राइट द सेम लाइन, अल्फा क्यूब प्लस अल्फा अल्फा क्यूब का होल स्क्वायर प्लस 3 इंटू अल्फा क्यूब इन द ब्रेकेट अल्फा प्लस अल्फा स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस बी क्यूब अपॉन ए क्यूब। द सेम लाइन फ्रॉम हियर, अल्फा क्यूब, अल्फा क्यूब की वैल्यू आपके पास है इन द सेकेंड इक्वेशन, दैट इज सी अपॉन ए, दिस वैल्यू सी अपॉन ए प्लस अल्फा क्यूब का होल स्क्वायर। सो ये अल्फा क्यूब की वैल्यू है सी अपॉन ए, इसका होल स्क्वायर दिस इज सी स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर प्लस 3 इंटू अल्फा क्यूब वंस मोर सी अपॉन ए इन द ब्रेकेट अल्फा प्लस अल्फा स्क्वायर, इसकी वैल्यू कहाँ है इन द फर्स्ट इक्वेशन, माइनस बी अपॉन ए इज इक्वल टू माइनस बी क्यूब अपॉन ए क्यूब दिस वन। नाउ सी सी अपॉन ए, सी स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर प्लस 3c अपॉन ए माइनस बी अपॉन ए इज इक्वल टू माइनस बी क्यू अपॉन ए क्यूब। नाउ वी हैव टू सिंप्लीफाई, वन मोर लाइन यहां पे लिख सकते हैं यूजिंग इक्वेशन नंबर फर्स्ट एंड सेकेंड। दिस इज सी अपॉन ए प्लस सी स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर माइनस 3bc अपॉन ए स्क्वायर, मल्टीप्लाई कर लिया माइनस यहाँ गया माइनस प्लस माइनस 3bc अपॉन ए स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस बी क्यूब अपॉन ए क्यूब। लार्जेस्ट ए स्क्वायर एंड देन ए क्यूब, हाईएस्ट पावर इज ए क्यूब, ए का हाईएस्ट पावर पावर 3 है, तो इसी से हम मल्टीप्लाई कर लीजिए, मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स बाय ए क्यूब, मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स बाय ए क्यूब, तो यहां से ए क्यूब मल्टीप्लाई करेंगे ए कैंसिल हो जाएगा, आपके पास आएगा ए स्क्वायर सी प्लस ए क्यूब से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए सी स्क्वायर माइनस 3abc इज इक्वल टू माइनस बी क्यूब। ये आपका है, इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करिए, यहाँ भी आप आंसर छोड़ सकते हैं, ये दिस इज ऑल्सो करेक्ट। दिस कैन बी रिटन एज ए स्क्वायर सी प्लस ए सी स्क्वायर, ये माइनस बी क्यूब इधर ले आइए प्लस बी क्यूब इज इक्वल टू
3abc. सिंप्लीफाइड फॉर्म मीन्स अब इसमें कोई भी साइन नेगेटिव नहीं है. सो दिस इज आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन, अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर. कंडीशन, फाइंड द कंडीशन सो दैट 10 ऑफ द पॉलिनोमियल ax स्क्वायर प्लस bx प्लस सी मे बी स्क्वायर ऑफ द अदर. सो दिस इज योर आंसर एंड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर. नाउ वन मोर क्वेश्चन आई विल टेक फॉर दिस चैप्टर. यू सी दिस क्वेश्चन इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ सी वॉट क्वेश्चन इज. सो दिस इज द क्वेश्चन, इफ जीरोज ऑफ द पॉलिनोमियल ए एक्स स्क्वायर प्लस सी एक्स प्लस सी आर इन द रेशियो पी इज टू क्यू, प्रूव दैट स्क्वायर रूट ऑफ पी अपॉन क्यू प्लस स्क्वायर रूट ऑफ क्यू अपॉन पी प्लस स्क्वायर रूट ऑफ सी अपॉन ए इज इक्वल टू जीरो. वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल. और जब आप पढ़ेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो उसमें भी ये क्वेश्चन आएगा और उस चैप्टर के लिए भी ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है. तो एक बार आप पढ़ लेंगे फिर वो दोनों चैप्टर के लिए हो जाएगा. नाउ सी, बट इसमें इस क्वेश्चन में एक स्पेशल है, द गिवन क्वाड्रेटिक, यहाँ पे सॉल्यूशन जो गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन है पॉलिनोमियल है वो ए एक्स स्क्वायर प्लस सी एक्स और प्लस सी है. ए एक्स स्क्वायर प्लस सी एक्स प्लस सी जनरली क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म है ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, बट इस क्वेश्चन में ए एक्स स्क्वायर प्लस सी एक्स प्लस सी है. नाउ गिवन द जीरोस ऑफ दिस पॉलिनोमियल आर इन द रेशियो पी अपॉन क्यू, सो लेट द जीरोस आर लेट द जीरोस आर अल्फा एंड बीटा. लेट द जीरोस आर अल्फा एंड बीटा. सो इट इज गिवन दैट जीरोस आर इन द रेशियो पी टू क्यू, so we can write alpha upon beta is equal to p upon q, that is given. इसका reciprocal करिए तो r beta upon alpha is equal to q upon p. alpha upon beta equal to p upon q given. उसका reciprocal कर लिया तो beta upon alpha equal to q upon p. one more thing is given, ए एक्स स्क्वायर प्लस सी एक्स प्लस सी दैट प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज अल्फा इंटू बीटा इज इक्वल टू प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज, आपके पास फार्मूला है सी अपॉन ए, तो ये सी है और ये दैट इज सी अपॉन ए. सो दीज आर द वैल्यूज. अब इस वैल्यूज को हम जो प्रूव करना है उसके लेफ्ट साइड में पुट करेंगे. सो लेफ्ट साइड एल एच एस इज इक्वल टू गिवेन दैट अंडर रूट पी अपॉन क्यू प्लस अंडर रूट क्यू अपॉन पी प्लस अंडर रूट सी अपॉन ए, दिस इज द एल एच एस. और इसको सॉल्व करके कितना लाना है, दैट शुड बी इज इक्वल टू जीरो. अब ये क्वेश्चन दो टाइप से आता है, एक क्वेश्चन लिखा रहता है प्रूव दैट दिस एक्सप्रेशन इज इक्वल टू जीरो और दूसरे में लिखा रहता है फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ दिस. ये भी क्वेश्चन हो सकता है फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ दिस एक्सप्रेशन. नाउ यू पुट दिस कैन बी रिटन एज, ब्रेक करके लिखे तो अंडर रूट पी अपॉन अंडर रूट क्यू प्लस अंडर रूट क्यू अपॉन अंडर रूट पी दिस अंडर रूट पी और प्लस अंडर रूट सी अपॉन अंडर रूट ए. तो ये वैल्यूज हैं. अब आप देखिए अंडर रूट क्यू अंडर रूट पी और प्लस अंडर रूट सी अपॉन ए. सो वैल्यूज आप जरा पुट करिए इसको. आपके पास था अंडर रूट पी अपान की वैल्यू, यहाँ पुट कर सकते हैं अंडर रूट पी अपान की, इसकी वैल्यू कितनी होती है अल्फा अपान बीटा. सो ये हो सकता है बट यहाँ पे स्क्वायर रूट लगा है, दैट कैन बी रिटन एज स्क्वायर रूट ऑफ अल्फा अपान बीटा और प्लस अंडर रूट क्यू अपान पी दैट इज स्क्वायर रूट ऑफ बीटा अपान अल्फा और प्लस अंडर रूट सी अपान ए, सो दैट इज अंडर रूट अल्फा इंटू बीटा. दिस लाइन इज नॉट सो इम्पॉर्टेंट, आप इसको हटा भी सकते हैं, दिस लाइन इज नॉट सो इम्पॉर्टेंट. दैट इज इक्वल टू नाउ अंडर रूट अल्फा अपॉन अंडर रूट बीटा और प्लस अंडर रूट बीटा अपॉन अंडर रूट अल्फा और प्लस स्क्वायर रूट ऑफ अल्फा अपॉन बीटा डिवाइडेड बाई वन. नाउ सी दिस इज इक्वल टू एलसीएम,
एलसीएम इज स्क्वायर रूट ऑफ अल्फा इंटू स्क्वायर रूट ऑफ बीटा इज एलसीएम। सो स्क्वायर रूट ऑफ अल्फा इंटू स्क्वायर रूट ऑफ बीटा इज एलसीएम। ये लाइन कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं, अगर आप लिख देंगे तो ठीक है, दिस लाइन और इस लाइन के बाद आप इस लाइन के बाद आप सीधे यहाँ पे आ जाइए, दिस इज नॉट सो इम्पॉर्टेंट। बस ये इसको ब्रेक करके दिखाया है, वही ब्रेकिंग हमने यहाँ कर ली है। सो स्क्वायर रूट ऑफ अल्फा इंटू स्क्वायर रूट ऑफ बीटा, अब यहाँ पे देखिए स्क्वायर रूट ऑफ बीटा, स्क्वायर रूट ऑफ बीटा इज कैंसिल्ड, स्क्वायर रूट ऑफ अल्फा इंटू स्क्वायर रूट ऑफ अल्फा दैट इज अल्फा प्लस स्क्वायर रूट ऑफ अल्फा इंटू स्क्वायर रूट ऑफ अल्फा, ये कैंसिल, बीटा बचा, बीटा और ये बीटा, तो ये हो जाएगा बीटा और प्लस यहाँ पे वन है, ये भी सेम स्क्वायर रूट ऑफ अल्फा बीटा, ये भी स्क्वायर अल्फा बीटा, तो ये आ जाएगा अल्फा इंटू बीटा दैट इज इक्वल टू, नाउ पुट द वैल्यूज, अल्फा प्लस बीटा इज इक्वल टू सी अपॉन ए, अल्फा प्लस बीटा इज इक्वल टू सी अपॉन ए, माइनस सी अपॉन ए फार्मूला है। सो अल्फा प्लस बीटा यहाँ पे एक वैल्यू पुट करिए, अल्फा प्लस बीटा इज इक्वल टू फार्मूला आपके पास है माइनस बी अपॉन ए, तो माइनस बी अपॉन ए, यहाँ पे बी के प्लेस पे सी लिखा है, तो दिस वैल्यू इज माइनस सी अपॉन ए, अल्फा प्लस बीटा के प्लेस पे माइनस सी अपॉन ए प्लस अल्फा इंटू बीटा के प्लेस पे ये वैल्यू है सी अपॉन ए अपॉन अंडर रूट अल्फा बीटा। सो अल्फा बीटा सी अपॉन ए है, बट इसकी कोई ज़रूरत नहीं, आप वैसे ही पुट कर सकते हैं अल्फा इंटू अंडर रूट बीटा, ये आप चाहे पुट कर लीजिए अंडर रूट सी अपॉन ए, बट वो यही कैंसिल होकर जीरो हो रहा है, तो इसकी वैल्यू की कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं है, दिस इज इक्वल टू जीरो। सो ये भी बहुत सेलेक्टेड और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ऑफ दिस चैप्टर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। नाउ वन मोर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर पॉलिनोमियल और क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए भी एक चैप्टर बहुत एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। द क्वेश्चन इज इफ द जीरोज ऑफ द पॉलिनोमियल एक्स स्क्वायर माइनस पी एक्स प्लस क्यू डिफर बाई यूनिटी, डिफर बाई यूनिटी का मतलब क्या है, दिस डिफर बाई यूनिटी, इसका मतलब है दोनों जीरोज में वन का डिफरेंस है, एक अल्फा तो दूसरा अल्फा प्लस वन, या एक अल्फा तो दूसरा अल्फा माइनस वन, डिफर बाय यूनिटी मीन्स द डिफरेंस बिटवीन द जीरोज इज वन, देन वी हैव टू प्रूव दैट पी स्क्वायर इज इक्वल टू वन प्लस फोर क्यू, या पी स्क्वायर माइनस फोर क्यू माइनस वन इज इक्वल टू जीरो, बोथ आर करेक्ट। नाउ सी द गिवन पॉलिनोमियल इज एक्स स्क्वायर माइनस पी एक्स एंड प्लस क्यू इज इक्वल टू जीरो, इट इज गिवेन दैट द जीरोज ऑफ दिस पॉलिनोमियल डिफर बाई यूनिटी, सो लेट द जीरोज आर, लेट द जीरोज आर, लेट द जीरोज आर अल्फा एंड अल्फा प्लस वन, लेट द जीरोज आर अल्फा एंड अल्फा प्लस वन, आप चाहें तो अल्फा माइनस वन भी ले सकते हैं, बट आंसर दोनों से एक ही आएगा। सो अल्फा एंड अल्फा प्लस वन, नाउ सी सम ऑफ द जीरोज अल्फा प्लस वन इज इक्वल टू माइनस, फार्मूला आपके पास है माइनस बी अपॉन ए, दैट इज इक्वल टू माइनस माइनस ऑफ माइनस पी अपॉन वन, दिस इज इक्वल टू पी, अल्फा इन प्लस अल्फा प्लस वन इक्वल टू पी, तो यहाँ से हो सकता है टू अल्फा प्लस वन इज इक्वल टू पी, टू अल्फा इज इक्वल टू पी माइनस वन एंड अल्फा इज इक्वल टू पी माइनस वन अपॉन टू, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट वैल्यू है और इसको हम बाद में यूज करेंगे अल्फा की वैल्यू को। ये था सम ऑफ द जीरोज से, नाउ सी द प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज, अल्फा इंटू अल्फा प्लस वन इज इक्वल टू सी अपॉन ए दैट इज क्यू अपॉन वन, दिस इज इक्वल टू क्यू, तो ये वैल्यू आई आपकी सम ऑफ द जीरोज से और ये वैल्यू आई है प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज से। तो जिस क्वेश्चंस में या जिन टाइप के क्वेश्चंस में कुछ प्रूफ करना होता है या कोई कंडीशन फाइंड करना होता है, वो हर क्वेश्चन में लगभग एक ही मेथड है, और मेथड ये है कि एक वैल्यू आएगी सम ऑफ जीरोज से और एक वैल्यू आएगी प्रोडक्ट ऑफ जीरोज से।
तो ये सम आप जीरो से और ये प्रोडक्ट आप जीरो से, और दोनों में से किसी एक से वैल्यू फाइंड करके दूसरे में सब्स्टिट्यूट कर देना रहता है हर क्वेश्चन में। अब यहाँ पे इससे वैल्यू फाइंड करने का, इसमें सब्स्टिट्यूट करना आसान है, एक से फाइंड करके दूसरे में सब्स्टिट्यूट करना है। नाउ इफ दिस इज इक्वेशन नंबर वन, सो यूजिंग फर्स्ट इक्वेशन अल्फा के प्लेस पे दिस इज पी माइनस वन अपॉन टू इन ब्रैकेट अल्फा पी माइनस वन अपॉन टू एंड प्लस वन इज इक्वल टू क्यू। नाउ मल्टीप्लाई दिस टू ब्रैकेट्स, तो मल्टीप्लाई इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा पी माइनस वन का होल स्क्वायर अपॉन फोर प्लस पी माइनस वन अपॉन टू मल्टीप्लाई बाई वन पी माइनस वन डिवाइडेड बाई टू इज इक्वल टू क्यू। सो फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाइंग बाई फोर मल्टीप्लाइंग बाई फोर, सो मल्टीप्लाइंग बाई फोर ये आएगा आपका पी माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस टू इंटू पी माइनस वन इज इक्वल टू फोर क्यू। पी माइनस वन का होल स्क्वायर यहाँ से फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू। नाउ ओपन द ब्रैकेट दिस इज पी स्क्वायर प्लस वन माइनस टू पी, और दिस इज यहाँ पे हमने यूज किया है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस ओपन द ब्रैकेट टू पी माइनस टू इज इक्वल टू फोर क्यू, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी फिर दोनों ओपन टू पी माइनस टू इज इक्वल टू फोर क्यू, दिस टू दिस इज कैंसिल, हेयर वी है पी स्क्वायर वन माइनस टू माइनस वन इज इक्वल टू फोर क्यू, इस वन को इस साइड में कर लीजिए तो आएगा पी स्क्वायर इक्वल टू वन प्लस फोर क्यू। सो दिस वॉज ऑल्सो ए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर पॉलिनोमियल। वट वॉज द क्वेश्चन, क्वेश्चन वॉज इफ द जीरोज ऑफ द पॉलिनोमियल एक्स स्क्वायर माइनस पी एक्स प्लस क्यू इक्वल क्यू डिफर बाई यूनिटी मीन्स वन का डिफरेंस है देन प्रूव दैट दिस। सो इन दिस वीडियो टूडे इन दिस वीडियो आई हैव सॉल्व थ्री वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर पॉलिनोमियल एंड बेस्ड अपॉन द क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। सो आई होप द कॉन्सेप्ट ऑफ द क्वेश्चन द कैलकुलेशन स्टेप्स एंड इंपॉर्टेंस ऑफ द क्वेश्चन इज क्लियर टू यू। सो ऑल द बेस्ट, थैंक यू वंस मोर। आई विल रिक्वेस्ट यू इफ यू हैव नॉट सब्सक्राइब दिस चैनल प्लीज सब्सक्राइब एंड टर्न ऑन द बेल आइकन। ऑल द बेस्ट, थैंक यू।